नमस्कार दोस्तों, ऑल इन चैनल 36 में स्वागत है आपका फिर से। आज जिस टॉपिक में बात करने जा रहा हूँ कि पुराना से पुराना खांसी को कैसे ठीक करें और सर्दी जुकाम, ये बिल्कुल रामबाण नुस्खा बताएंगे, बिल्कुल 100% बताएंगे और इससे एकदम बिल्कुल 2 दिन 1 दिन में ही फ़र्क बुझाएगा। तो करना क्या है, देखिए मैं कुछ नुस्खे बता दे रहा हूँ। यहाँ आप ये जीरा ले लेंगे, जीरा जो मसाले में पीसते हैं हम, उसे ले लेंगे थोड़ा 10 ग्राम। और ये काली मिर्च जिसे हम लोग गोलकी भी कहते हैं, इसे 10 ग्राम ले लेंगे आप। और ये हो गया दालचीनी, ये आप गरम मसाले में जो यूज करते हैं दालचीनी, ये दो लकड़ी ले लेंगे आप। और इन तीनों को मिक्स करके इस तरह बारीक बना लेंगे। देखिए मैंने पीस कर बारीक बनाया है, ये देखिए मैंने बारीक बनाया है पीस कर, और ये पाउडर बना लिया है। पाउडर इस तरह बनना चाहिए और ध्यान रहे कि ये काम घर में ही होना चाहिए, घर में हो। और ये क्या करें, एक ये आप देख रहे हैं दिव्य संसारिक, ये आपको पतंजलि की दुकान में मिलेगी, इसमें आपको मिलाना है। ये बिल्कुल सिरप बन जाएगा। देखिए मैं मिला देता हूँ। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें। कमेंट में ज़रूर होगी। यदि कोई ऐसी बीमारी हो जो आप दवा खा रहे हैं ठीक नहीं हो रहा है, तो हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमसे सलाह ले सकते हैं। आप हमें शेयर भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारी नुस्खा, ये पीसी हुई चीज़ मैंने इसमें मिला दिया। इसके स्वाद के तो क्या कहने। ये देखिए, ये बोतल में आप देख लीजिए पूरी तरह से। इसको बंद कर देंगे। बंद करने के बाद मैंने ये दवा पहले से बना रखी है, इसको आप ऐसे से हिला देंगे और 24 घंटा इसको छोड़ देंगे। इसको आप ऐसे करके हिला देंगे और 24 घंटा इसको छोड़ने के बाद दूसरे 24 घंटा छोड़ने के बाद इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल घरेलू नुस्खा है, ये पतंजलि की दुकान में आपको मिल जाएगी। बस करना है क्या है, ये थोड़ा सामान है, इसमें थोड़ा मिलाना है और खांसी एकदम छूमंतर हो जाएगी, एकदम 100% इलाज। धन्यवाद।